बनी इसराइल में एक औरत थी, उसका झोंपड़ा था, बादशाह ने महल वसी किया, झोंपड़ा उसमें आ रहा था, उन्हें कहा गिरा दो। वो अम्मा थी नहीं, वापस आई तो उसका झोंपड़ा मलबे का ढेर था। वो कहने लगी ये मेरे घर को किसने गिराया है? लोगों ने कहा ये बादशाह ने हुक्म दिया, गिरा दिया है। तो उसने मलबे के ढेर पर यूं कहा, मेरे रब मैं तो मौजूद नहीं थी, तू तो मौजूद था।